हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आई हूँ चंडीगढ़ बर्ड पार्क। ये चंडीगढ़ में न्यूली ओपन हुआ है और बहुत शानदार, बहुत खूबसूरत बना हुआ है। आइए अंदर चलते हैं और मिल के देखते हैं कि किस तरह से ये बनाया गया है। घूमते रहिए और एंड तक बने रहिए। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।